इंडिया का सबसे फेमस नाश्ता वर्सेस अमेरिका का सबसे फेमस ब्रेकफास्ट। तो भाई जहां इंडिया में आलू पूरी के साथ अचार का कॉम्बिनेशन सबको पसंद होता है, वही अमेरिका के लोग ओट्स में दूध और 1 चम्मच पीनट बटर के साथ फ्रूट्स और हनी डालकर खाना पसंद करते हैं। भाई आलू पूरी के साथ अचार का कॉम्बिनेशन तो बचपन से ही मेरा फेवरेट है। भाई मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि ये हेल्दी ओट्स भी इतने ज्यादा टेस्टी हो सकते हैं। इसके चॉकलेट और नट्स के फ्लेवर की वजह से खाते हुए एकदम ब्राउनी वाली फील आ रही है। वैसे तो मुझे आलू पूरी काफी ज्यादा पसंद है, लेकिन अपनी हेल्थ को ध्यान में रखते हुए मैं पिंटोला के 25 ग्राम प्रोटीन वाले चॉकलेट ओट्स खाना प्रेफर करूंगा और मुझे पर्सनली इनका टेस्ट किसी भी और ब्रांड से काफी बेटर